बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सारे फ्रेंड खैर खैरियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गादी खान से। तो मेरे भाई दिखा रहा हूँ आपको आज कुर्बानी वाले खस्सी बकरे। ये 14-15 बकरे हैं और एक एक करके भी दिखाऊंगा। और ख़ास कर ये खस्सी बकरे हैं और मुंह से भी 2 दांत हैं। और इनके रेट भी बताऊंगा इंशाअल्लाह, वो भी मुनासिब रेट हैं इनके। जो भी भाई ख़रीदना चाहे तो हमसे रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद हैं। और बकरे ये कार्गो भी हो जाएंगे। जो भी दोस्त कार्गो के लिए ऑर्डर करना चाहेंगे तो कार्गो भी हो जाएंगे माशाल्लाह। ये देखें, ये टापरे भी हैं 2 इसमें, और बाकी भी माशाल्लाह राजनपुरी में भी, अबलग में भी हैं। और लोकेशन मेरी डेरा गादी खान है, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, बाईपास चौक, जमपुर रोड, डेरा गादी खान। ये मेरी लोकेशन है। इस लोकेशन पे आप आ सकते हैं, वरना हमारी लोकेशन को गूगल मैप्स पे आप सर्च भी कर सकते हैं। और ये बकरे टोटल जो दिखा रहा हूँ आपको, ये हैं मेरे भाई 14 बकरे हैं। मुंह से सारे अल्हम्दुलिल्लाह ये 2 दांत हैं। ये देखें, बड़े बकरे भी शामिल खड़े हैं और ज़रा छोटे भी हैं। सारी क्वालिटी की लाट है। जो भी भाई पूरी लाट उठाना चाहेगा तो मुनासिब रेट पे इंशाअल्लाह आपको मिल जाएगी। अगर आप इनमें से 1 या 2 ख़रीदना चाहेंगे, उनका रेट अलग होगा, लाट के हिसाब से नहीं होगा। ये देखें माशाल्लाह, लंबी लेंथ और बड़ी हाइट वाला बकरा है। देखें इसका वेट भी देखें, ज़बरदस्त क्वालिटी वाला है। ये ज़बरदस्त बने हुए हैं माशाल्लाह। देसी खुराक पे पले हुए हैं, फीड पे पले हुए नहीं हैं ये बकरे। देखें आप, देखें माशाल्लाह क्वालिटी देखें इनकी। ये ब्लैक बकरा देखें, और ये ब्राउन और वाइट देखें। ये देखें माशाल्लाह। अब मैं दिखाता हूँ आपको एक एक करके, और बाद में आपको चला फिरा के भी दिखाऊंगा, इनके दांत भी दिखाऊंगा। और क्योंकि एक एक दिखाने का मकसद ये होता है कि कुछ दोस्त कहते हैं कि रियाज भाई हमें ये फ़लाँ बकरा चाहिए, फ़लाँ बकरा चाहिए, तो इस वजह से उनको पता नहीं चलता यार कौन सा बकरा किस वाल, थोड़ा टाइम ज़ाया होता है। इस एक एक करके जो दिखाएंगे अपने भाइयों को, तो आप कह सकते हैं कि रियाज भाई हमें 2 नंबर या 5 नंबर 7 नंबर बकरा चाहिए, तो आसानी होती है अपने कस्टमर के लिए। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके, आप देखें और उनके दांत भी देखें और रेट भी सुनें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे शेयर ज़रूर करना। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल के बटन को प्रेस करें, हमारे सब्सक्राइबर बने। इंशाल्लाह इसी तरह की मज़ेदार वीडियो डेली की आपको मिलती रहेगी। ये देखें, ये नंबर 1 पे आ रहा है बकरा। बकरा भी देखें, बड़ा खूबसूरत और वीआईपी बकरा है, सफ़ेद कलर में माशाल्लाह, नकोड़ा फेस ज़बरदस्त। मुंह से देखें अभी 2 दांत हो रहा है। इतनी बड़ा बकरा, मुंह से अभी 2 दांत हो रहा है। ये बकरा नंबर 1 पे आ गया। इसके साथ मैं आपको दिखाता हूँ नंबर 2 पे बकरा माशाल्लाह, ये आ रहा है नंबर 2 पे। चीज़ भी देखें मेरे भाई, क्वालिटी में देखें। ये ब्राउन है डब्बे में माशाल्लाह। ये नंबर 2 वाला लंबी लेंथ और बड़ी हाइट वाला बकरा है माशाल्लाह। ये देखें, इसके दांत भी दिखाता हूँ आपको। ये अभी 2 दांत हो रहा है, एक दांत तोड़ा हुआ है इसने, और ये अभी दूसरी साइड ही खा लिया। ये देखें, दोनों साइड से आपको दिखा रहे हैं मेरे भाई, ताकि आपको सही सही पता चल सके, प्रिंट भी इनके देख सकें। ये आ गया नंबर 2 पे माशाल्लाह। और दिखाता हूँ आपको नंबर 3 पे बकरा। ये आ रहा है वाइट बकरा नंबर 3 पे माशाल्लाह। ये देखें, क्वालिटी देखें, चेक करें मेरे दोस्त, और चीज़ भी देखें। ये इसके दांत भी दिखाता हूँ। ये नंबर 3 पे आ रहा है, 2 दांत अभी हुआ है माशाल्लाह। और दूसरी साइड का ये देखें, ये है दूसरी साइड भी इसकी, देख लें मेरे भाई। ये देखें, परला कान पकड़ के दिखाएगा। ठीक है भाईजान, ये है नंबर 3 वाला बकरा माशाल्लाह, छोटे। अब दिखा रहा हूँ आपको नंबर ये 4 पे आ रहा है, बिल्कुल सफ़ेद राजनपुरी प्योर में माशाल्लाह, मेहंदी का निशान लगे हुए हैं। वेट देखें बकरे का माशाल्लाह। और ये बग़ैर सींगों के, ये अभी दांत देखें, ये इसने तोड़ना शुरू किए हुए हैं। ये बिल्कुल तकरीबन 1 माह तक कन्फर्म 2 दांत निकाल लेगा। ये दोनों साइड से भी आप देख लें मेरे भाई। ये नंबर 4 पे आ रहा है माशाल्लाह। और ये आ गया है नंबर 5 पे बकरा। एक एक बकर के ले आ रहे हैं। तो नंबर 5 पे जो आ रहा है माशाल्लाह, ये देखें, सींग हैं छोटे छोटे। अगते से कहाँ अगते नंबर 5 वाला बकरा, ये देखें, लेंथ देखें बिल्कुल इनकी, आपको पता चलेगा। और ये दांत भी देखें, ये अभी निकाल रहा है दांत, 2 दांत अभी हो रहा है। दूसरी साइड निकालो। ये देखें माशाल्लाह, ये नंबर 5 पे आ गया छोटे। और ये आ गया नंबर 6 पे माशाल्लाह। ये नंबर 6 वाला है। ये देखें माशाल्लाह। ये देखें यार, दूसरी साइड दिखा यार, दूसरी साइड भी दिखा। और ये नंबर 6 पे आ गया। इसके दांत दिखाता हूँ। ठीक है भाईजान, ये इसके दांत भी देखें, ये भी 4 दांत हो रहा है मेरे भाई। 2 दांत हो चुका, 4 दांत हो रहा है अभी। ठीक है ना। और इसमें ये देखें, ये आ गया नंबर 6 पे बकरा आ रहा है। और तो बकरा यार, ये नंबर 6 पे माशाल्लाह, बड़ा ताकतवर बकरा है।
ये नंबर 6 पे आ गया है। ब्लैक बकरा है बीतल में माशाल्लाह, ज़बरदस्त क्वालिटी वाला। और ये अभी 2 दांत पक्का कीड़ा, यानी कि 2 दांत हो रहा है। कन्फर्मली ज़िम्मेदारी के बकरे हैं मेरे। ये नंबर 6 वाला है। आगे तरूची से दिखा, ठीक है। दोनों साइड से यानी कि ब्लैक है, बिल्कुल डब्बा नहीं है कोई, माथे पे डब्बे का निशान है सींगों के बीच। और ये आ रहा है नंबर 7 वाला बकरा। ये देखें ब्राउन डब्बे में है मेरे दोस्त। और दूसरी साइड भी दिखाता हूँ कितना जोर यार। ये आ गया है नंबर 7 पे, नंबर 7 वाला बकरा। और क्वालिटी भी देखें माशाल्लाह। ये दांत तोड़ रहा है, देख लें, देख सही दिखा, ये दांत अभी तोड़ रहा है माशाल्लाह। ये नंबर 7 वाला बकरा है और बग़ैर सींग के। और ये आ रहा है नंबर 8 पे माशाल्लाह, बहुत डबल हड्डी का बकरा है। ये नंबर 8 पे आ रहा है। ये देखें, इसकी हाइट देखें और लेंथ भी देखें माशाल्लाह। सींग भी छोटे छोटे हैं और ये भी मुंह से कन्फर्म 2 दांत है, ठीक है। इसको छोड़, ठीक है मेरे दोस्त। ये नंबर 8 पे। और ये नंबर 10 पे आ रहा है, 9 पे, एक छोट गया क्या, ठीक है। ये नंबर 9 पे आ रहा है माशाल्लाह। ये नंबर 9 पे आ रहा है, ठीक है। दोनों साइड से मैं आपको दिखा दूं। ये नंबर 9 पे। और इसकी जो है ना, ये देखें, ये भी मुंह से 2 दांत है, ठीक है, छोटा है। ये नंबर 9 पे आ गया, एक बकरा छूट गए। और ये नंबर 10 पे आ रहा है माशाल्लाह। ये 10 11 पे आ रहा है, हाँ नंबर 10 11 18 14 ना, ये माशाल्लाह। ये देखें मेरे भाई, ये नंबर 10 पे आ रहा है, 11 है बल्कि, ये देखें, हाँ नंबर 11 पे आ रहा है, नंबर 11 वाला है। ये देखें, मुंह से 2 दांत, एक दांत निकाला हुआ है, एक अभी निकालेगा, दोनों साइड से, ये भी देख लें। और ये आ रहा है नंबर 12 पे आ रहा है माशाल्लाह, प्योर टापरा और बहुत डबल हड्डी का, देखें भरा हुआ जिस्म देखें इसका। ये देखें, इस तरह की चीज़ होनी चाहिए। ये बिल्कुल तैयार कुर्बानी के लिए। 4 दांत मुंह से अभी हो रहा है, 4 दांत भी माशाल्लाह छोड़ है। ये नंबर 13 वाला आ रहा है, ये भी टापरा है, ये भी आप ख़रीद सकते हैं। रत्ता बकरा पकड़ा हुआ है माशाल्लाह। ये देखें 13 वाला। और दोनों साइड से आपको दिखा दूं, इसका वेट वज़न देख लें मेरे भाई। ये बिल्कुल बने हुए भारी बकरे हैं। ये भी 4 दांत अभी हो रहा है, टापरे दोनों मुंह से 4 दांत हो रहे हैं, ठीक है। आप दिखाता हूँ आपको 14 नंबर वाला माशाल्लाह। ये है नंबर 14 पे आ रहा है, बिल्कुल ब्राउन नागरा में, ज़बरदस्त क्वालिटी वाला। ये नागरा में है माशाल्लाह। ये देखें, ये है नंबर 14 वाला। ये अभी पक्का कीड़ा, दांत तोड़े हुए हैं मेरे ख्याल में, देखा दांत तोड़े हुए हैं। ये भी 2 दांत हो रहा है। कन्फर्म बकरे ज़बरदस्त हैं। अब मैं दिखाता हूँ आपको चला फिर आगे सारे माशाल्लाह मेरे भाई। ये देखें, अब दिखा रहा हूँ आपको, साथ खड़े हैं ये, चला फिर आगे भी आपको दिखा रहे हैं। बकरे वीआईपी कितना भूखे हैं, देखें ये क्या खा रहे हैं, सूखा घास खा रहे हैं माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें, ये हैं बिल्कुल 14 बकरे। और इनका रेट मैं आपके साथ शेयर कर दूं मेरे दोस्त। इनका जो फाइनली रेट है यानी कि 42 है। तो जो भी भाई ख़रीदना चाहे तो रब्ता कर सकता है। रब्ता नंबर वैसे स्क्रीन के ऊपर मौजूद है मेरे भाई, ठीक है। 42,000 रुपये मैंने इनका रेट लगाया हुआ है, ठीक है। अगर लाट पूरी उठाएंगे तो, अगर अलग अलग लेंगे तो कोई इसमें 55 वाला भी खड़ा है, इसमें 35 वाला भी खड़ा है। अगर आपने सारी पूरी लाट उठानी है तो मैंने इसका 42,000 रुपये रेट किया है, ठीक है मेरे भाई। रेट आपके साथ मैंने शेयर कर दिया। इंशाल्लाह जिसने पहले रब्ता किया उसके साथ डील ओके होगी, ठीक है भाईजान। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह।